मध्य प्रदेश के किडनी फेलियर से 22 मौतों के मामले पर बड़ा एक्शन हुआ है। सूत्रों के मुताबिक जहरीली कफ सिरप कोल्ड ड्रिफ्ट बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मा के मालिक रंगनाथन गोविंदन को एमपी एसआईटी ने गिरफ्तार कर लिया है। देर रात उसे गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने रंगनाथन गोविंदन पर 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित किया था। दरअसल रंगनाथन गोविंदन चेन्नई स्थित अपने घर और कांचीपुरम तमिलनाडु में स्थित फैक्ट्री पर ताला लगाकर अपनी पत्नी समेत फरार था। जानकारी के मुताबिक जहरीला कफ सिरप पीने के बाद 22 मासूम बच्चों की मौत हो गई। छिंदवाड़ा के परासिया थाने में 5 अक्टूबर को दवा निर्माता कंपनी श्रीसन फार्मा के संचालकों, शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण सोनी और अन्य जिम्मेदार व्यक्तियों के खिलाफ बीएनएस की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण सोनी को तो पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, मगर बाकी की गिरफ्तारियां बाकी थी। दवा निर्माता कंपनी के मालिकों की गिरफ्तारी के लिए छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने 12 सदस्यीय एसआईटी का गठन किया था। जो एसआईटी जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। सर अभी क्या चेन्नई कोर्ट में पेश किया जाएगा, उसके बाद छिंदवाड़ा कब तक लाने? हाँ जी, अब जो प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा। पुलिस सूत्रों के अनुसार एसआईटी की टीम रंगनाथन को चेन्नई से भोपाल ला रही है, जहां उससे कफ सिरप के निर्माण, कच्चे माल की आपूर्ति, वितरण नेटवर्क और लाइसेंस से जुड़ी अनियमितताओं पर पूछताछ की जाएगी। जांच एजेंसियां ये पता लगाने में जुटी हैं कि सिरप में घातक केमिकल कैसे शामिल हुआ और कंपनी की क्वालिटी जांच प्रक्रिया में इतनी गंभीर चूक क्यों हुई। कोल्ड ड्रिफ्ट नाम की इस कफ सिरप के सेवन से मध्य प्रदेश में अब तक 22 मासूम बच्चों की जान चली गई है। इसके बाद प्रदेश भर में आक्रोश और दहशत का माहौल बन गया है। स्वास्थ्य विभाग ने तुरंत दवा की बिक्री पर रोक लगा दी है और संबंधित कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू की है। इस घटना ने प्रदेश में दवाओं की सुरक्षा मानकों को लेकर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। बता दें, रंगनाथन गिरफ्तारी से बचने के लिए बीते कई हफ्तों से फरार चल रहा था। पुलिस ने उसके ऊपर इनाम घोषित करने के साथ ही तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कई इलाकों में उसकी तलाश तेजी से की। इसी सिलसिले में गठित एसआईटी ने इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस और स्थानीय सूत्रों की मदद से आरोपी का पता लगाया और उसे चेन्नई के एक अपार्टमेंट से धर दबोचा गया।